अस्सलाम वालेकुम। दुआ करें मेरी तबीयत सही हो जाए। जब से मैं उम्रे से आई हूँ ना, मेरी तबीयत सही नहीं हो पा रही। खांसी है, कफ है, गला ख़राब है, फ्लू है। फ्लू ऐसा फ्लू है कि जान ही नहीं छोड़ा फ्लू, यकीन करें। फ्लू है, खांसी है, कफ है, फ्लू है, गला ख़राब। यानी मुझे समझ नहीं आ रहा, इतने दिन हो गए मेरी तबीयत ठीक क्यों नहीं हो रही यार, यकीन करो। मैं खुद बहुत ज़्यादा वो अपसेट हो रही हूँ कि भाई मेरी तबीयत ठीक ही नहीं हो रही, इतने दिन हो गए। हालांकि मैंने सुना है कि जब लोग वापस आते हैं तो ज़ाहिर है सबको तकरीबन कि वायरस हो जाता है, लेकिन इतने दिन हो गए ठीक नहीं हो पा रही। बस दुआ करें मेरी तबीयत जल्दी ठीक हो जाए इंशाल्लाह।